हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं फार्मासिस्ट अरुण और आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं टॉप 5 बेस्ट कफ सिरप के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे 5 ऐसे कफ सिरप के बारे में जो कि आपके शरीर के अंदर हो रही सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी दोनों को ठीक करने के काम में आती हैं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों, तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हे गाइस, नमस्कार। हमारे लिस्ट की जो सबसे पहली मेडिसिन होने वाली है दोस्तों, वो होने वाली है कोडिस्टार डीएक्स सिरप। जैसा कि दोस्तों आप लोग अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे। दोस्तों ये जो कोडिस्टार डीएक्स सिरप है, इसके अंदर टोटल 2 प्रकार के सॉल्ट का इस्तेमाल किया गया है। जो सबसे पहला है दोस्तों वो है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड और दूसरा है दोस्तों क्लोरफेनरामाइन मैलिएट। दोस्तों ये जो दोनों इंग्रेडिएंट्स है, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन दोस्तों वो 10 mg के रूप में उपलब्ध है और क्लोरफेनरामाइन मैलिएट आपको 4 mg में इस सिरप में देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस सिरप के इस्तेमाल के बारे में बात करें तो अगर आपको सूखी खांसी आ रही हो, एलर्जी की वजह से आपको खांसी आ रही हो, या फिर आप बार बार धूप में जा रहे हैं, सर्दी जुकाम की वजह से आपको खांसी आ रही है, तो उस प्रकार की सभी खांसी को ठीक करने के लिए आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों बात करें इसके मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की, तो इसे मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और इस सिरप की जो ओवरऑल कॉस्ट निकल कर आती है दोस्तों वो है 113 रुपये के आसपास। हमारे पास जो नंबर 2 पर है दोस्तों वो होने वाली है टोरेक्स कफ सिरप। दोस्तों ये जो टोरेक्स कफ सिरप है, ये बहुत ही फेमस कफ सिरप होने वाली है, जिसे दोस्तों टोरक्यू कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। दोस्तों ये जो कफ सिरप होने वाली है, ये दोस्तों टोटली आयुर्वेदिक कफ सिरप होने वाली है। इसकी इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको डाइफेहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड के साथ में अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट के साथ में टेफ्रिन हाइड्रेट सिरप देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसके अंदर ये 3-4 प्रकार के अलग से इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है जो कि आपके अंदर हो रही सूखी खांसी को ठीक करने के काम में आती है। दोस्तों इसके अंदर कैसा बॉटल होता है, मैं उसको आप सभी को निकाल के दिखा देना चाहता हूँ। तो फ्रेंड बॉटल को हम रखते हैं, डब्बे को रखते हैं साइड में, और कुछ इस टाइप की आपको इस बॉटल डब्बे के अंदर सिरप देखने को मिल जाती है। दोस्तों ये आयुर्वेदिक कफ सिरप है। अगर इस सिरप के प्राइस के बारे में बात करें तो ये सिरप आपको 140 रुपये के आसपास देखने को मिल जाती है, जो कि 100 ml के पैक में अवेलेबल है। नंबर 3 पर है हमारे पास दोस्तों कोरेक्स डीएक्स सिरप। दोस्तों ये भी बहुत ही फेमस सिरप है। हम में से काफ़ी लोगों ने इस सिरप का इस्तेमाल कभी न कभी अपने लाइफ में ज़रूर किया होगा। दोस्तों इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड के साथ में क्लोरफेनरामाइन मैलिएट देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों बहुत ही फेमस और बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है सूखी खांसी को ठीक करने के लिए। दोस्तों इस सिरप के प्राइस के बारे में बात करें तो आपको ये 159 यानी 159 रुपये के आसपास 100 ml की बोतल देखने को मिल जाती है, जो कि थोड़ी सी कॉस्टली आपको पड़ सकती है। और इसे पी फिजर कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि सूखी खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छी सिरप मानी जाती है। और सबसे ख़ास बात दोस्तों इस सिरप की ये है कि ये दोस्तों अल्कोहल फ्री है और कोडीन फ्री है। इसके अंदर ना अल्कोहल आपको देखने को मिल सकता है ना कोडीन। तो दोस्तों ये सिरप बहुत ही सेफ मानी जाती है बड़े और बच्चों दोनों में। चलिए बढ़ते अपने चौथे मेडिसिन की तरफ। नंबर 4 पर हमारे पास जो कफ सिरप है दोस्तों वो है वेंटो कफ सिरप। दोस्तों ये जो वेंटो कफ सिरप है, इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड के साथ में टर्बुटालिन सल्फेट के साथ में गुआइफेंसिन एंड मेंथॉल देखने को मिल जाता है। ओवरऑल दोस्तों इसमें 4 प्रकार के इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है, एम्ब्रोक्सोल, टर्बुटालिन, गुआइफेंसिन एंड मेंथॉल। दोस्तों ये जो सिरप होने वाली है, इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए। यानी दोस्तों जब भी आपके सीने में बलगम जम गया हो या फिर आपको वेट कफ की शिकायत हो, बार बार खांसी आ रही हो, तो उसमें आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों ये जो सिरप होने वाली है, इसके प्राइस के बारे में अगर हम बात करें तो 100 ml की बोतल आपको 99 रुपये के आसपास देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही रीजनेबल प्राइस में आपको देखने को मिल जाएगी। चलिए बढ़ते हैं अपनी 5वीं और लास्ट मेडिसिन की तरफ। गाइस हमारी वीडियो की जो लास्ट मेडिसिन होने वाली है वो होने वाली है जेडेक्स ट्राई कफ सिरप। दोस्तों इसके नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि इसका इस्तेमाल आप सूखी खांसी को ठीक करने के लिए कर सकते हैं। दोस्तों जेडेक्स सिरप बहुत ही फेमस सिरप होता है। इसका तो आप लोगों ने कई बार टीवी में भी एडवर्टाइजमेंट वगैरह देखा होगा।
दोस्तों इस सिरप के अंदर आपको टोटल 2 प्रकार के सॉल्ट का इस्तेमाल किया गया है, जैसा कि दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड के साथ में क्लोरफेनामाइन मैलिएट। लगभग दोस्तों जो भी ड्राई कप की सिरप होती हैं उनका यही सेम कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है आपको। दोस्तों इसमें भी आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन 10 mg में और क्लोरफेनामाइन मैलिएट 2 mg में देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये जो मेडिसिन होने वाली है इसका बहुत ही फेमस नाम है दोस्तों जेडेक्स कप सिरप। आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक और हमारे चैनल वाईटी फार्मा को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे भी एक नया वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।